हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम बनाने वाले हैं आलूओं को उबाल कर सब्जी। इसके लिए हम सबसे पहले गर्म तेल में प्याज और हरी मिर्च को हमने एक साथ पीस लिया। इसको हमें अच्छे से भून लेंगे। फिर उसके बाद हम डालेंगे मसाले, जिसमें सबसे पहले हल्दी, फिर उसके बाद हम डालेंगे सूखे धनिए, फिर उसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्च। इसको हमें फिर थोड़ा सा पानी देके इसको पकने देना है। फिर उसके बाद हम डालेंगे उबाल कर, हमने आलूओं को उबाल लिया, उनको छोटा थोड़ा काट लिया है, वैसे वो सजे ही हैं। फिर उसके बाद हमें उसमें देना है पानी, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं पानी। फिर इसको हम पकने के लिए रख देंगे। उसमें फिर हम डालेंगे नमक। फिर उसके बाद जब अच्छे से सब्जी बन जाए, फिर उसके बाद हम डालेंगे कटे हुए हरे धनिए। फिर इसको अब चला के हमें भर लेना है। तो ये देखिए अभी हमारी सब्जी तैयार होके आ चुकी है। हमने इसको आलूओं को मतलब उबाल